नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, यूपीएससी अर्थात उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा वर्ष 2019 की कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा की टंकण परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आप में से जिन अभ्यर्थियों ने भी यह टंकण परीक्षा दी थी, आप अपना जो है परीक्षा परिणाम देख सकते हैं। और इस संबंध में यूपीएससी के द्वारा एक आवश्यक सूचना भी जारी की गई है। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है यह आवश्यक सूचना। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जनरल स्टडीज़ और करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है यह आवश्यक सूचना। देखिए, यह आवश्यक सूचना जारी की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि आयोग के विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के कुल रिक्त 1403 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर चयन के द्वितीय चरण के अंतर्गत टंकण परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी हेतु अर्ह पाए गए 13,954 अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ केंद्र पर दिनांक 23 जून 2021 से 29 जुलाई 2021 के मध्य निर्धारित कार्यक्रमानुसार आयोजित की गई थी। आयोग की बैठक दिनांक 29 दिसंबर 2021 में लिए गए निर्णय एवं गोपन अनुभाग के पत्र दिनांक 30 दिसंबर 2021 द्वारा संसूचित सूची संलग्न के अनुसार उक्त हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा के आधार पर 6,405 अभ्यर्थी सफल रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो कितने अभ्यर्थी सफल हुए हैं? 6,405 अभ्यर्थी सफल हुए हैं टंकण परीक्षा में। आगे लिखा हुआ है कि उल्लेखनीय है कि उक्त के अतिरिक्त एक अभ्यर्थी की टंकण परीक्षा का परिणाम विदहेल्ड श्रेणी में रखा गया है, जिसका परिणाम अंतिम चयन आयोग के निर्णय के अधीन होगा। टंकण परीक्षा में 3,360 अभ्यर्थी असफल एवं 4,188 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं। आगे लिखा हुआ है कि चयन प्रक्रिया के अंतर्गत द्वितीय चरण की संपन्न हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सफल पाए गए उक्त 6,405 अभ्यर्थियों का परिणाम एवं एक विदहेल्ड अभ्यर्थी की सूची को एतद द्वारा प्रकाशित किया जाता है। इन अभ्यर्थियों की अर्हता अभिलेखादि परीक्षण कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट upsc.gov.in पर सूचना पृथक से प्रकाशित की जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप सभी अभ्यर्थी जिन्होंने यह टंकण परीक्षा दी थी, आप देख सकते हैं यह परीक्षा परिणाम है। यहाँ लिखा हुआ है कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 टंकण परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की सूची, और यह अनुक्रमांक दिए हुए हैं अर्थात रोल नंबर दिए हुए हैं। ठीक है, तो इस तरह से यह परीक्षा परिणाम जो है यूपीएससी के द्वारा जारी कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी। और फ्रेंड्स, जनरल स्टडीज़ अर्थात सामान्य अध्ययन और करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर प्लेलिस्ट के माध्यम से जनरल स्टडीज़, करंट अफेयर्स, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी के वीडियोस उपलब्ध है, जिनके माध्यम से आप महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास कर सकते हैं और अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।